मुझपुरी पावस्चार पवन सिंग जी हाँ पवन सिंग के साथ कौन काम नहीं करना चाहेगा और तब क्या होगा जब पवन सिंग को अपना आदर्श बताने वाले लोग उनके साथ काम करेंगे जी हाँ सिल्पी राज की बात कर रहे हैं सिल्पी राज बच्पन से ही पवन सिंग के गाने सुनते आ रही है और सिल्पी की माने तो उन्होंने पवन के गाने को सुनकर ही संगीत को सीखा है ऐसे में जब सिल्पी राज और पवन सिंग एक साथ आमने सामने हो किसी गाने के लिए तो आप समझ सकते हैं कि क्या expression होंगे सिल्पी राज के तो चलिए हम आपको बताते हैं सिल्पी राज के उस expression उस experience के बारे में जब सिल्पी राज ने महसूस किया कि पवन सिंग उनके साथ गा रहे हैं सिल्पी राज की माने तो काफी समय तक तो इस बात पर वो यकीनी नहीं कर पा रही थी कि वो अपने आइडिल के साथ गा रही है जी हाँ उन्हें यकीनी नहीं हो रहा था कि पवन सिंग के साथ वो गायकी कर रही है बीच बीच में वो कुछ न कुछ भूल जाती और पवन सिं ने फिर गाना बीच में रोका और सिल पी राज को ये कहा, कि ये मैं सोचो कि मैं तुम्हारे साथ गा रहा हूँ, और्डनरी जैसे गाना गाती हूँ, उसी तरह से गाओ, सिल पी ने फिर गाना स्टार्ट किया, और फिर उन्होंने उस होली सौंग को पूरा किया, जिसके ही सिलपी राज के साथ और भी लोग गीत लेकर आएंगे जो बहुत ही खूबसूरत होंगे वैसे सिलपी राज के साथ ये विजय चोहान का भी सपना पूरा होने जैसा था विजय चोहान पवन सिंग को भूचपुरी का नंबर वन सिंगर मानते हैं वहीं वो ये कहते हैं पव मेरा आदर्श मेरे ही बनाये म्यूजिक पर गा रहा हो। भोचपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलिए।